हेलो गाइज, कैसे हो आप सब। मैं उन्नीस सोलंकी और आप देख रहे हैं वाई टेक राज। तो फ्रिज तो आपके सभी के घर में होगा, लेकिन मैं आपके लिए आज ऐसा गैजेट लाया हूँ जो आपको बड़ा ही इनक्रेडिबल है। मुझे नहीं लगता आपने कभी देखा होगा। एक यूएसबी फ्रिज, इतना सा है, छोटा सा, अमेज़ॉन पे अवेलेबल है। अगर आपको परचेज़ करना है तो मैं लिख दिया है, अभी मैं दिखाता हूँ आपको स्क्रीन पर। ये देखिए, ये छोटा सा फ्रिज है और ये यूएसबी से चलता है। यूएसबी पोर्ट है इसके अंदर, और आप एक कैन, ग्लास छोटा, उसको ठंडा कर सकते हैं। ये लगभग शायद 500 का है। पहले तो 500 का था, अब पता नहीं फ़िलहाल क्या रेट चल रहा है। आप अमेज़ॉन पे अगर चाहो तो परचेज़ कर सकते हैं इसे। फ़िलहाल के लिए इतना ही दोस्तों। मैं ऐसे गैजेट्स के बारे में आपको बताता रहूँगा, आगे ऐसी वीडियोस आती रहेंगी। और इस चैनल को प्लीज़ आज सब्सक्राइब कर लीजिए और लाइक कर दीजिए इस वीडियो को, और शेयर कर दीजिए ताकि औरों को भी पता लग जाए कि एक छोटा सा फ्रिज भी होता है। थैंक यू गाइज, मैं मिलता हूँ आपको अगली वीडियो में। सो गुड बाय।